धर्म के नाम पर आए दिन राजनीति अपने चरम पर होती है। कहीं धर्म के नाम पर वोट बैंक की राजनीति तो कहीं धर्म के नाम पर दंगा फसाद। अब ऐसे में ही एक नया मामला सामने आया है। दरअसल भोपाल से बीजेपी की सांसद व अपनी बयानों को लेकर हमेशा चर्चे में रहने वाली साध्वी प्रज्ञा ठाकुर ने अजान को लेकर एक बड़ा ही विवादित बयान दे दिया है। प्रज्ञा ठाकुर ने अजान की आवाज को लेकर आपत्ति जताई है। उन्होंने कहा है कि सुबह होने वाली अजान से बहुत परेशानी होती है, इससे साधना भी भंग हो जाती है। इस आवाज से सबकी नींद खराब हो जाती है। कुछ मरीज बीमार होते हैं तो उनको भी तकलीफ होती है। यह बातें साध्वी प्रज्ञा ठाकुर ने एक कार्यक्रम में सभा को संबोधित करते हुए कहा है। उन्होंने कहा कि सुबह 5 बजे से ही बहुत जोर जोर से आवाज आती है। साधु संतों व सन्यासियों की भी तपस्या का यही वक्त होता है। ऐसे में उन सबकी साधना भी भंग हो जाती है। अपनी बातों को रखते हुए उन्होंने कहा कि साधु संतों की पूजा अर्चना का समय सुबह ही होता है, आरती का समय भी वही होता है, लेकिन जबरदस्ती इन लाउड स्पीकरों की आवाज हमें सुननी पड़ती है। जब हम तेज आवाज में भजन बजाते हैं तो ये कहते हैं कि हमारे इस्लाम में ये जायज नहीं माना जाता है। हम हिंदू इस बात का सम्मान करते हैं और सर्वधर्म समभाव रखते हैं, लेकिन क्या कोई और धर्म ऐसा कर रहा है? आपको बता दें कि इससे पहले भी सांसद प्रज्ञा ठाकुर नमाज को लेकर आपत्ति जता चुकी हैं। आपको बताते चले कि इससे पहले सोनू निगम का भी अजान की आवाज को लेकर एक विवादित बयान सामने आया था, जिसमें उन्होंने कहा था कि अजान की आवाज से परेशानी होती है। उन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट पर ट्वीट करते हुए लिखा था कि मैं मुसलमान नहीं हूँ और सवेरे की अजान की वजह से जगना पड़ता है। मैं मुसलमान नहीं, फिर अजान से क्यों जगूं? हालांकि अपने इस बयान के बाद सोनू निगम विवादों में घिर गए थे, जिसके बाद उन्हें अपना ट्विटर अकाउंट निष्क्रिय करना पड़ा था।